अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ एक सीक्रेट शेयर करने जा रहा हूं और ये है पुलाव मसाला। जब हम पुलाव बनाते हैं तो पुलाव को बनाने के लिए जो भी मसाला हम इस्तेमाल करते हैं, जिन इंग्रेडिएंट से उसको तैयार किया जाता है और कैसे तैयार किया जाता है, ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। तो ये हमारे पास देखें, हमारे पास काला ज़ीरा है जो हमने 1 टेबल स्पून लिया है, और हमारे पास 8 से 10 दाने हरी इलायची के हैं, और उसके अलावा हमारे पास फ्रेश हमने अदरक और लहसुन लिया है। ये आप देखें, हम आपको ज़रा इसका करीब से व्यू दिखाते हैं। हमारे पास मोटी इलायची या बड़ी इलायची जिसको आप कहते हैं, जो गरम मसाले में मौजूद होती है, ये हमने 5 दाने ली हैं, और 2 स्टिक या 2 डंडियाँ हमारे पास दालचीनी की हैं, और हमने लौंग लिए हैं तकरीबन 14 से 15 दाने हैं, और हमने 1 टेबल स्पून नमक लिया है। अदरक और लहसुन हम इसमें फ्रेश यूज़ कर रहे हैं, और मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि आप जब भी अदरक लहसुन यूज़ करें तो फ्रेश ही यूज़ करें, उसका आप पेस्ट बना लें। ये हमारे पास तेज़पात है, इसको बिरयानी पत्ता भी कहते हैं। ये 2 बड़े पत्ते हमने ले लिए हैं, और उसके बाद हमारे पास धनिया पाउडर है, ये 2 टेबल स्पून हमने लिया है, और हम ये अजवाइन ले रहे हैं, ये हाफ़ टी स्पून है। बहुत ही अच्छी होती है मैदे के लिए, भारीपन पैदा नहीं होता। और हमने यहाँ पर 2 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर लिया है, और हमारे पास हल्दी पाउडर है 1 टेबल स्पून, और हम यहाँ पर 1 टेबल स्पून शक्कर इस्तेमाल करेंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं, ये हम इनको एक साथ मिक्स कर लेंगे, सिवाय इलायची, जो हमारे पास हरी इलायची है, और जो हमने ली है लौंग, और हमारे पास इसी क्वांटिटी में, यानी कि 14 से 15 दाने काली साबुत मिर्च जो होती है वो है, उसको भी हम यहाँ पर ब्लेंड नहीं करेंगे। बाकी सारी चीज़ें हम ग्राइंड कर लेंगे, और ये 2 हम छोड़ देंगे। और ये देखें कि इस फॉर्म में हमारे पास ये मसाला तैयार हो जाएगा, जिसके अंदर लौंग, काली मिर्च और हरी इलायची साबुत हैं। बाकी हमने जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनको डाल के हमने अच्छी तरह से इनको ग्राइंड कर लिया है। तो ये है हमारा पुलाव मसाला। जब भी हम पुलाव बनाते हैं चिकन, मटन या बीफ का, तो उसके अंदर हम ये वाला मसाला इस्तेमाल करते हैं। इससे आप इस्तेमाल करें और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ आपकी जो डिश होगी, जो भी पुलाव आप बनाएंगे, उसके टेस्ट में, खुशबू में और कलर में बहुत ही चेंज होगा, बहुत इम्प्रूवमेंट होगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत पसंद आएगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, मेरी डिशेस को ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।